हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास होंडा क्रेटा आई थी जिसकी रियर डिक्की एक्सीडेंट थी। आज हम आपको स्टेप बाय स्टेप सारी प्रोसेस दिखाएंगे, किस तरह हम डेंटिंग, पेंटिंग और फाइनल फिनिशिंग देते हैं। फिनिशिंग आप देख सकते हैं किस तरह आती है। ये डिक्की यहाँ से डैमेज थी, इसे हमने पूरा पेंट करा है। ग्लॉस और पेंट फिनिश प्रॉपर है।